अमेज़न जंगल दुनिया का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है। यहाँ 40,000 से ज्यादा प्रकार की पौधों की प्रजातियां हैं। अमेज़न में 2.5 मिलियन प्रकार के जीव जंतु हैं। यहाँ हर साल 2300 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश होती है। अमेज़न में कई आदिवासी समुदाय रहते हैं। यहाँ का अमेज़न नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी है, लेकिन वनों की कटाई यहाँ एक बड़ी समस्या है। बचाव के लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट एक अनमोल धरोहर है। हमें इसकी रक्षा करनी होगी, आज और कल दोनों के लिए।